फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं जायका देसी। दोस्तों, सर्दी का मौसम है। जैसे कि आप जानते हैं, ज़्यादातर लोग सर्दी जुकाम से परेशान हैं। इसके लिए आज मैं आपको एक अचूक दवा, एक रामबाण औषधि बताने जा रही हूँ, मुलेठी का काढ़ा। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके आप लेटेस्ट अपडेट्स मेरे चैनल के देख सकते हैं। फ्रेंड्स, मुलेठी अंदर से पीली, रेशेदार और हल्की गंध वाली होती है। सर्दी जुकाम में मुलेठी का काढ़ा पीने से सर्दी जुकाम तो ठीक होगा ही, साथ में छाती में जमा कफ भी निकल आएगा। आप मेरा विश्वास कीजिए, जब से मेरे घर में मुलेठी आई है कोई एलोपैथिक कफ सिरप और टैबलेट्स नहीं आई। अब तो जल्दी जल्दी जुकाम भी नहीं लगता। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। ये किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर में मिल जाती है, या आप छोटे टाउन में रहते हैं तो कोई भी पंसारी की दुकान में आपको ये मिल सकती है। तो आइए सीखते हैं कैसे बनाते हैं। मुलेठी का काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस में एक पैन रखेंगे और उसमें 1 गिलास पानी डाल देंगे। अब हम गैस ऑन करेंगे। गैस ऑन करने के बाद हम एक टुकड़ा मुलेठी का लेकर उसको अच्छे से कूट लेंगे। वैसे तो हम ऐसे भी बना सकते हैं, बट कूटने से आपको इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं। इसका रस बहुत अच्छा आता है। मुलेठी में ग्लाइसरीजन बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। जैसे अभी कूटा हुआ है, अगर आपको सूखी खांसी है, गला सूखा रहता है, तो आप इसका एक टुकड़ा मुंह में डालते रहिए, चबाते रहिए, तो आपका गला भी नहीं सूखेगा इससे। अब हम इस कुटी हुई मुलेठी को पानी में डाल देंगे। इसके साथ मैंने 5 पत्ते तुलसी के लिए हुए हैं, उसको मैं हाथ से क्रश करके थोड़ा सा तोड़ के पानी में ऐड कर देंगे। मुलेठी और 5 पत्ते तुलसी के। अब हम इसको बॉईल होने देंगे पानी को। देखिए पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब हम इसको आंच को थोड़ा धीमा कर देंगे और इसको 5 से 10 मिनट तक ढक के पकने देंगे, जिससे कि इसका रस अच्छा निकल जाए। 5 से 10 मिनट हो चुके हैं। अब देखिए मुलेठी का रस बहुत अच्छा निकल गया है। हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है। अब हम इसको छलनी से छान लेंगे। ये देखिए छलनी से हम काढ़े को छान लेंगे। अब आप इसके डोसेस देख लीजिए, आपको किस तरह से ये काढ़ा देना है। 1 से 5 साल के बच्चे को आप 1 चम्मच सुबह, 1 से 2 चम्मच दे सकते हैं सुबह और शाम। जैसे 1 साल का बच्चा है तो उसको 1 चम्मच, और 5 साल के बच्चे को 2 चम्मच सुबह और शाम दे सकते हैं। 5 से 10 साल के बच्चे को 3 से 4 चम्मच दे सकते हैं, और 10 साल से ऊपर के बच्चे जो एडल्ट्स हैं उनको आप 1/4 गिलास काढ़ा दे सकते हैं। इतना उनको देना चाहिए, क्योंकि मुलेठी और तुलसी दोनों की ही तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है। और अगर आपने ये काढ़ा दिया है, रात में पिया है, तो सुबह से आपकी नाक बहनी शुरू हो जाएगी, आपके खांसी में कफ निकलना शुरू हो जाएगा। तो घबराएं नहीं, ये इस बात का प्रतीक है कि आपकी खांसी जुकाम जड़ से ख़त्म होने जा रही है। जब तक खांसी जुकाम ठीक ना हो जाए आप इसे ले सकते हैं। शुरू में 2 टाइम, सर्दी खांसी थोड़ा कम हो गई है तो आप सिर्फ रात में ले लें इसको। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको एक एडवाइस और देना चाहूँगी कि अगर कोई हाई बीपी के मरीज़ हैं या कोई प्रेग्नेंट लेडीज़ है, तो इसका इस्तेमाल आप बिना डॉक्टर की सलाह के न करें, क्योंकि तुलसी और मुलेठी दोनों की ही तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है, आपके लिए डेंजरस हो सकता है। फ्रेंड्स, आपको ये जानकारी कैसी लगी? अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्द ही नए वीडियो और नई जानकारी के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अलविदा।